खांसी 1 मिनट में शांत, ये नुस्खा जरूर जान लो। बार बार खांसी आ रही है, गला खराब है और आराम नहीं मिल रहा, तो ध्यान से सुनिए, क्योंकि इसका आसान इलाज आपकी रसोई में ही है। बस एक छोटा सा अदरक का टुकड़ा लीजिए और उसमें 1 चम्मच शहद मिलाइए। इसे धीरे धीरे चाटिए। ये आपके गले को तुरंत आराम देता है, खांसी को शांत करता है और गले की जलन को भी कम करता है। इतना आसान, फिर भी इतना असरदार। लेकिन ध्यान रखें, इसे सीमित मात्रा में ही लें और अगर खांसी ज्यादा दिन तक रहे तो डॉक्टर से जरूर सलाह लें। आज ही इस नुस्खे को आजमाइए और राहत खुद महसूस कीजिए।